चलो आज फुल डे वियर्ड फूड ट्राई करते हैं। पहले मैं गई थी चाय पीने, पर ऐसी वैसी नहीं, रसगुल्ले वाली चाय है ये। वैसे सच बताओ नॉर्मल चाय की जैसी टेस्ट है। हाँ, रसगुल्ला थोड़ा अलग लग रहा है। मैं इसे आउट ऑफ 10 5 देना चाहूंगी। नेक्स्ट मैंने खाया गोलगप्पा, पर आज मैं गोलगप्पे के साथ गोलगप्पे का पानी नहीं, कोल्ड ड्रिंक्स पीऊंगी। गोलगप्पे के अंदर थम्स अप डाल के जब मैंने खाया, यार कैसा पाप हो गया। इतना घटिया कॉम्बिनेशन मैंने आज तक नहीं खाया। फिर मैंने अपने मुंह को नरक में जाने से बचाया एक सूखा गोलगप्पा खाकर। नेक्स्ट मैं गई थी वाव मोमो पे चॉकलेट मोमो खाने, और एक पीस का प्राइस इन्होंने लिया 69 रुपीज। इसको तोड़ के जब मैंने मुंह में डाला, भाई ये क्या देते हो तुम लोग अंदर? ना ये चॉकलेट है ना ये केक है, पर ये चॉकलेट मोमोज बैन कर देनी चाहिए, इतना घटिया है ये खाने में। चलो तुम लोग नेक्स्ट चैलेंज कमेंट कर दो।